Yo, what's up, fam? It's your boy RK is here with another blog video, guys. So, आज हम कहाँ जाने वाले हैं? आज हम जाने वाले हैं कठीवाड़ा MP बॉर्डर पे। वहाँ पे एक अच्छा सा धोध है, वाटरफॉल है और अच्छी प्लेस है घूमने के लिए। सो आज हम जा रहे हैं वहाँ पे, और कुछ नहीं, बस ब्लॉग को देखते रहे, बहुत मज़ा आएगा। सब फ्रेंड्स लोग के साथ जा रहे हैं तो बहुत ही मस्ती करेंगे, घूमेंगे फिरेंगे। सो देखते रहे ब्लॉग, मिलते हैं आगे। Let's go. Hah? Tadi panas pas doang. सो गाइस, बाल सब फाइनली हम पहुंच चुके हैं। 160 किलोमीटर आए हैं हम, 160 किलोमीटर आए हैं। सो सामने आवाज़ भी सुन रहे हो आप, यहाँ से नहीं फिर भी दिखा रहा हूँ। वहाँ पे ऊपर जाना है हमें, वहाँ पे पूरा धोध है। तो अब हम जाएंगे। पूरे रास्ते का व्यू खतरनाक था और ये हमारे फंटर लोग आ रहे हैं। सो हम जा रहे हैं अब। सो चलते हैं और वहाँ का व्यू और मस्ती करते हैं। सो चलो, लेट्स गो। लुक एट दैट व्यू बॉयज। राउडी चढ़ते चढ़ते वाट लग चुकी है और ये हमारी जापानी गर्लफ्रेंड पीछे आ रही है। हाँ, देख सकते हो आप रास्ता। हाँ चलो।
હજુ આટલું જેટલું આવે ને એટલું ચડવાનું છે. ચડે છે ને? हाँ फक ड्यूड, देख सकते हो आप रास्ता. हाँ बहुत ही खतरनाक है और अभी भी पूरे हिल की बीच में जाना है हमें. सो चलो चलते हैं, कोई नहीं. हाइटर हाथ दो, थक गए. अभी तो और ऊपर जाना है. चलो चलना ही पड़ेगा. देख रहे हो रास्ता. थक चुका हूँ मैं. ओह फक. नहीं नहीं नहीं, ऊपर जाके ही. चल. गए वक्त करता વધારે થાકી જવાયું. अभी तो थोड़ा रास्ता रहा है. Look at that. Look at that. रास्ता फट चुकी है पूरी. अभी तो और ऊपर जाना है. चलो चलते हैं. गाइस देख सकते हो आप, हम पूरे जंगल में आ चुके हैं. हो रास्ता देख सकते हो. फाइनली फिर भी पहुंच गए हम. सो अब दिखाता हूँ यहाँ का वाटरफॉल फाइनली. सो लेट्स गो. आ गए हम अब. ये बॉयज और दैट व्यू. फक फक फक. फाइनली पहुँचने आए हैं इतनी मुश्किलों के बाद. कोई नहीं, हम तो भागेंगे. फक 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 फक. Oh, what's up, man? गया गया गया. चलो चलो. बीच. Let's go. Yeah. फाइनली फाइनली फाइनली. हाँ अभी दूर से दिखा रहा हूँ लेकिन फील कर सकते हो. हाँ उसकी क्या अभी बस अब पहुँचना है. चलो ला हाथ दो. બે જોઈને આવીને કેમેરો ક્રોસ લટકાઈને चलो. क्या पब्लिक का फुल पब्लिक है आज. और यार अगले साल आए थे तब भीड़ नहीं थी, लेकिन आज बहुत भीड़ है. वहीं हम ऊपर जाएंगे फिर नीचे जाएंगे तो बाद में दिखाता हूँ. चलो देखो गाइस, ऊपर पूरे पर्वत में से हाँ हिल पे से आ रहा है पानी. और लुक एट दैट. ज़्यादा आगे नहीं जाऊँगा क्योंकि आगे खतरा है. फिर भी दिखा रहा हूँ. देख रहे हो आप कितनी औसम जगह है रे बाबू. ये लोगों ने यहाँ थी हवा से आई थी आवा यहाँ आकर थी. बहुत मस्ती कर रहे हैं हम लोग. एक नंबर जगह है, बहुत ही
आप भी घूमने आ सकते हो। कठीवाड़ा एमपी बॉर्डर पे है। लोकेशन में आप सर्च करके आ सकते हो, कठीवाड़ा वाटरफॉल। ओके, यस। तो देख सकते हो अभी हम फ़ोटोशूट कर रहे हैं। इसके बाद हम नीचे दूध में जाएंगे, वहाँ पे थोड़ा नहा के फिर खाना खाने जाएंगे। उसके बाद हम फिर से निकलेंगे राजपीपला के लिए। तो लेट्स गो। बहुत मज़ा आ रहा है। आप देख सकते हो यहाँ का वेदर, सुकून, पूरे जंगल के बीचों बीच ये वाटरफॉल है। तो बहुत सुकूनदायक जगह है रे पब्लिक। तो मज़ा आता है यहाँ तो। What's up? It's your boy RK। तो अब थोड़ा हम फ़ोटोशूट कर लेते हैं। उसके बाद हम आपको दिखाऊंगा पिक्स थोड़े बहुत। तो उसके बाद हम नीचे वाटरफॉल में जाएंगे। उसके बाद यार बाल बहुत बिगड़ गए। तो हम नीचे वाटरफॉल में जाएंगे। उसके बाद हम जाएंगे खाने और उसके बाद ब्लॉग को एंड करेंगे। तो गाइस मिलते हैं। तो गाइस अभी हम थोड़ा फोटोशूट कर रहे हैं। वाटर फोकस तो यहाँ पे फ़ोटोशूट कर रहे हैं थोड़ा सा। फिर हम नीचे घूमने जाने वाले हैं। उसके बाद हम यहाँ से निकलेंगे। तो बहुत मस्त वेदर है रे पब्लिक। मज़ा आ रहा है यहाँ पे। यहाँ से जाने का मन नहीं कर रहा। यहाँ पे घर लेना पड़ेगा ऐसा लग रहा है। तो पानी में आ गए। अभी में नहीं आने था लेकिन बे आऊँ करो जाओ। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands through the highways. And on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. आप पकड़ी में बैठो
रहे हैं अपने घर पे। ये देखो ये सब हम नीचे जा रहे हैं और उसके बाद खाने जाएंगे, फिर वीडियो को एंड करेंगे। सो चलो। और ये हमारा राकेश भाई रॉयल शॉप वाला व्हाट्सअप कर रहा है ब्रो, व्हाट्सअप। मजा आइला પેલી કાકી બનાવી દીએ गेला बनाई दी है खाइले हम નીકળવાનું છે આપણે હે અલા મન તો હજુ ના આવું છે ના ના હવે नेक्स्ट टाइम પાછા આવીશું। પાછા આવીશું હવે। અમે ખબર ગઈ વખતે છે ને એ પલડી ગયા હુકાઈ ગયા હા હા તે બી એમ કરીને કે ચાલ ને પાછું ગયા આમાં પાછા પલડેલા જોરો છે કેલા देखो हम जा रहे हैं, ठीक है 50 वाले दिला ખબર જ ના પડી સાદી બીટી અને ચશ્મા I just want a bag, like an old lady. I'm backwoods smoking, I don't own papers, pass that 808. That don't shake her. Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging, I'm so quick to hit ignore. Buku bitches in my bed, I got scales all on my floor. I got money on the line, plus I'm clocking it galore. I got bitches kissing bitches, all them bitches go explore. I'm feeling way up, I stay up. Put your bitch on my Snapchat while I make her. She want a chance with me, cause she know I'm a rapper. I give a but I never get feelings, cause shorty, I know what you after. Okay, they watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me. सो गाइस फाइनली बहुत भीग चुके हैं हम और अब हमारी गाड़ी है वहाँ पे जा रहे हैं। सो अब ज़्यादा वीडियो को नहीं खींचते, बहुत लंबा वीडियो हो चुका है। सो अब वीडियो को एंड करते हैं और मेरे गॉगल्स और मेरी रिंग भी चली गई है पानी में। सो नुकसान बहुत हुआ है लेकिन कोई नहीं। तो अब जा रहे हैं हम गाड़ी की तरफ। सो अब हम वीडियो आगे को लंबा नहीं खींचते और वीडियो को एंड करते हैं गाइस। सो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। सो वीडियो को एंड करते हैं यहाँ पे और मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले बहुत न्यू व्लॉग्स आने वाले हैं। तो मिलते हैं गाइस। सो लेट्स गो, बाय बाय, सी या, टेक केयर और मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय।